गुड मॉर्निंग दोस्तों। जंगल के बीचों बीच बसा हुआ ये गांव कोई साधारण गांव नहीं है। इसे बसाया है देश के कोने कोने से आए हुए ओवरलैंडर्स ने। ये गांव भी बड़ा कमाल का है दोस्तों। किसी ने टेंट्स में अपना घर बसा लिया तो किसी ने गाड़ी में ही अपना घर बना लिया। इसी अनोखे गांव ने हमें प्रकृति के साथ जुड़ने का एक मौका दिया और हमने हमारे दिन की शुरुआत की पास ही के जंगल में एक छोटे से नेचर वॉक के साथ। Very much for joining us for this beautiful trek. So we are taking a short trek. So along with us there will be two guards. So we'll be going to explore nature. So my name is Abhishek Uttappa and I am a naturalist. I will be leading this tour. So anything we will see during our trek, a small insect, a bird or a butterfly. So we'll watch it, we'll learn it, we'll walk consciously. So this is not about covering miles. तो 1 किलोमीटर तक इस गाड़ी से जाएंगे कुछ लोग और हम पैदल जा रहे हैं। हेलो, लेट्स गो। जय माता दी। दूर से आए तो अभी एक्सप्लोर करेंगे सब। कैंपिंग कर रहे हो, जंगल का मजा ना लो तो वही तो, इतना 1000 किलोमीटर ड्राइव करके आए इसके लिए। हम तो 1700। आप 1700 हो गया? कहाँ से आओ? जबलपुर MP। अच्छा, जबलपुर 1700 हो गया। मैं तो बेंगलोर से बैठ के आया हूँ, बताओ। आप तो सबसे दूर आप तो आए। नहीं, हमसे भी दूर वाले मैसूर वाले भी हैं। अच्छा, मैसूर वाले भी है। We go to nature not just to be there but also to understand nature. Okay, so as you walk, enjoy that and stick together, don't be too far away. That's what it is doing to the tree. So slowly this will grow and the other tree will die. It's a parasite. Yeah, so it's a parasite. So these can form bridges between trees, which animals that are completely arboreal, which live only on the trees, they can walk around. So you see it on the ground also, everywhere. That is So this is a bird called drongo. Drongo. Have you heard about drongo? Yes. Yeah. So it has a name called Bhimaraja in India. So people call it Bhimaraja. So this bird is completely black. It has a split tail. It's called a greater racket-tailed drongo. So what it does, this is an insect-eating bird. So it eats insects. So it can imitate more than 20 different birds in the forest. So it can make sound just like that. It can make sound of cat, eagle, all that also. Yeah? पहले देख लेना कि तब सही सलामत है, तब बाकी जनता जाएगी। इस सुंदर नेचर ट्रैक से हम जब वापस लौटे तो गर्मा गर्म पोहे हमारा इंतजार कर रहे थे। पोहा का आनंद लेके जब हम निकले तो हमें देखने मिली बहुत अनोखी चीजें, जैसे कि ये एक इन्फ्लेटेबल टेंट जिसमें मात्र 5 मिनट में हवा भर के आप एक टेंट बना सकते हैं, जो आप गाड़ी के ऊपर या नीचे भी रख सकते हैं। और मल्टीपल फोल्डेबल बेड्स आ जाएगा ऐसा भव्य टेंट। ऑक्टागोनल टेंट कौन से कंपनी का है सर? Yeah, Coleman. कोलमैन का। Yeah. अच्छा, कोलमैन 8 पर्सन। Yeah, 8 person. Octagon टेंट। कोलमैन का ऑक्टागन ये बहुत इजी है। बस सब लोग सोचते हैं इतना बड़ा टेंट थोड़ा खोलने में दिक्कत होगा, ऐसा कुछ नहीं। बस 2 आदमी के लिए 15 मिनट में पूरा असेंबल कर सकते हैं। बस यहाँ पर सब लोग ऐसी मेरे जैसा ही सोचने वाले बहुत लोग हैं यहाँ पर, आप भी है। बहुत यहाँ पर दिखने में बहुत सारे गाड़ियों भी मालूम हो जाएगा। मेरा भी एक ऐसा डिफरेंट चीज़ के लिए दिखाने के लिए यहाँ पर मौका मिला। आज हो रही है क्रिसमस की तैयारी। हेलो सर जी। हेलो, क्या हाल है? अच्छा, ट्री के लिए मुझे लगा मुझे मिलने वाला है कुछ। आइए, आप भी ले लीजिए। 2 रेडी है उधर, ले लीजिए। अच्छा, 2 रेडी है। देखो नीचे लगे हुए हैं। चलो बाद में सीक्रेटली ले लेंगे, सीक्रेट सेंटर से।
हमको तो सब कैमरा में ले रहा है, खाली लेबर टाइप। इधर क्या चल रहा है? टी ब्रेक हो रही है, टी ब्रेक। टी ब्रेक। आराम भी चाहिए, अभी बहुत काम कर लिए। साइकिलिंग करके आ गए? हाँ, तो आज तो ट्रायल था, कल मेन साइकिलिंग कल है। कहाँ गए थे? अभी तो इस साइड ही बस गए थे, मतलब वो रेकी करने गए थे, कौन सा रूट अच्छा है, अच्छा, कल शुरू करना है। वो टी गार्डन जो देखा हमने, वो दूर है क्या? इधर है? ऑलमोस्ट 18 किलोमीटर 18 किलोमीटर। जाएंगे, उधर भी जाएंगे। बढ़िया बढ़िया बनाया सबने सेटअप, एकदम मस्त सेटअप बनाया हुआ है। इनकी गाड़ी 2010 में बनी है। 2010 में ये जो बना है, 10 में बना है। पहले इंडिया में किसी की गाड़ी बनी होगी, सबसे पहले उनकी गाड़ी है। उस वक्त हमने कभी नहीं देखा था कोई ऐसे ट्रैवल कर रहा है। हेलो सुलक्ष भाई, भाभी जी भी आ गई है। हेलो भाभी जी, नमस्ते। अभी इधर क्या चल रहा है मंडली? हाँ तो मैं ही बोल रहा हूँ क्या चल रहा है, मैं वापस आ गया। गप्पे चल रहे, कॉफी चल रही। गाँव इतना बड़ा हो गया कि टाइम लग रहा है इधर से उधर जाने में। क्या बनाया? कॉफी बचा है या खत्म हो गया? नहीं, आपके लिए स्पेशल बना रहे हैं। आपके लिए अलग है। एक्स्ट्रा स्ट्रॉन्ग। आपके लिए अलग है, आपने खुद बनानी है। बना लेंगे। तो गाइज वी आर रेडी फॉर सेलिब्रेटिंग क्रिसमस हियर। आज क्रिसमस है और इधर ओवरलैंडिंग मीट में आज हम क्रिसमस मनाएंगे। सारी तैयारी हो गई है। कौन आ गया? अमन भैया आ गए। हेलो अमन भैया, बड़े टाइम पे आ गए आप। सेलिब्रेशन जस्ट आपके लिए रुकाया था। Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bells swing and jingle bells ring. Snowing किसको टोपी पहना है? now jingle ना टोपी। jingle bells, jingle bells. अच्छा टोपी पहनाने का समय है, पहना लो। चांस मिल रहा है। मैं मेरी मम्मी को टोपी पहना रहा हूँ। Dancing and jingle bells swing in the frosty air. What a bright time is the right time to rock the night away. Jingle bell time is a swell time to go gliding in a one-horse sleigh. Giddy up, jingle horse, pick up your feet, jingle around the clock, mix and mingle in a jingling beat. लेकिन आज उनकी नींद पूरी हो गई है, तो आज कैसीनो खुल सकता है। भाई चंदू सर अभी सुबह सुबह हमको पुत्र को दे के गए। इट इज ट्रेडिशनल आंध्रा स्वीट। छोटी छोटी जो ट्रैक्टर चला रहा है वो अंधा है, गूंगा है। कभी छाओ छाओ करके लंबी लंबी दूरी भी यूं ही चलते चलते कम होती जाएगी।
कभी छाँव छाँव कहीं धूप सताएगी सफर अनजाना मेरा बहुत स्ट्रेच हो गया है ट्रेन ज्यादा फास्ट हो गई। हर मोड़ मोड़ पे कुछ नया सा है सफर अनजाना सा है रास्ता बेगाना सा है हर मोड़ मोड़ पे कुछ नया सा है हर मोड़ मोड़ पे कुछ नया सा है हेलो हेलो एडिटर जी। हाय एंजॉयिंग। व्हाट इज योर नेम? हाँ दीक्षित। दीक्षित और दीक्षित। दीक्षित। योर्स? संतोष। देवा। चलते चलते कम होती जाएगी कभी छाँव छाँव कहीं धूप सताएगी सफर अनजाना सा है रास्ता बेगाना सा है हर मोड़ मोड़ पे कुछ नया सा है हर मोड़ मोड़ पे कुछ नया सा है सफर अनजाना सा है रास्ता बेगाना सा है हर मोड़ मोड़ पे कुछ नया सा है हर मोड़ मोड़ पे कुछ नया सा है लोग अभी बुक डिस्ट्रीब्यूशन करके आ रहे हैं। अच्छा एंजॉय किया, उधर गेम्स वगैरह खेले, काफी मजा आया। बहुत मजा आया बच्चों मजा आ गया। बहुत मजा आया बचपन की यादें ताजा हो गई। यस यस we upgraded the vehicles from Hilux Isuzu to tractor. We are upgrading. हेलो मैम। मैं तो वापस स्कूल में पहुंच गई, स्कूल से VRS देख के आई। तो स्कूल से आने के बाद फिर समय था सबसे मिलजुलने का और सबके सेटअप्स देखने का, तो हम निकल पड़े। तो पीछे का टायर तो 40-45 ईयर रखी है स्टॉक टायर में, तो भी वो दब जाता था। तो BF गुडरीच तो थोड़ा सा वेट ये कर लेते हैं और 5 मिनट डिफ्लेट कर रहे हैं। ऑटो एयर डाउन करेंगे तो हवा रह जाती है, पंप से ही निकालनी है। पंप में डिफ्लेट का ऑप्शन है, करेक्ट, वो पूरा सक करके सक्किंग होता है। सबके अपने यूनिक सेटअप्स थे और देश भर के इन सेटअप्स के साथ आया देश भर का अलग अलग तरीके का खाना। You eat egg, no? You don't eat egg. हेलो। फाइनली आप आए हमारे यहाँ करोड़ी खाने। मैंने कल खा लिया ना, आपने दिया था कल। है ना? तो फिर आप सोया स्टिक्स। हाँ, नहीं बस बस थैंक यू। ये ऑप्शंस हाँ सोया स्टिक्स। बहुत सारा माल हमारा ऐसा है कि सब कॉमन है। ओके ओके। हेलो सर जी। हेलो
ये बन क्या रहा है इधर वेज? सर हम वेजिटेबल्स कर रहे हैं, हमको क्या है, सारी वेजिटेबल्स को मैरिनेट कर दिया है। मैडम के सामने तो नहीं बोलोगे क्या? हम तो सामने बोलते हैं। रहना तो मेरे साथ वो बराबर है। आपको जाना जाओ, घर बार ये क्या बना रहे हो सर? ये आलू पराठा। आलू पराठा बन रहा है आज। और क्या है? गर्मा गर्म आलू पराठा और साथ में क्या है? दही। दही है, अचार है, गुलाब जामुन है, सूप है। गुलाब जामुन भी है। गुलाब जामुन किसने लाए? आंटी के लिए। अच्छा। खा पी के पूरा गांव शांत हो गया और रात में भी हमारा गांव जगमगा उठा था। आपको ये हमारा वीडियो कैसा लगा कमेंट्स में जरूर बताइएगा और ऐसे ही और वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को लाइक, कमेंट, शेयर और सब्सक्राइब कीजिएगा। धन्यवाद।